अस्सलामुअलैकुम कैंडिडेट्स। आज हमारा टाइपिंग टेस्ट हुआ है रावलपिंडी सेंटर में, पाकिस्तान नेवी रिक्रूटमेंट रावलपिंडी सेंटर में हुआ है, जिसमें हमसे जो पैराग्राफ आया था वो आपके साथ डिस्कस करेंगे और किस तरह की टाइपिंग थी, कितने मिनट्स का टाइम था और क्या प्रोसेस हुआ है। उससे पहले हमारा जो पर्सनैलिटी टेस्ट था उसमें क्या था, इसके अलावा ये तमाम चीज़ आपके साथ डिस्कस करेंगे। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इसके हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन नेवी बैच है 2026 के हवाले से कोई जानना चाहते हैं या कोई इसके अलावा से इन्फो, तमाम हम जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें हम शेयर करते हैं। उसका जो लिंक है वो व्हाट्सएप कम्युनिटी में चैनल के मेन पेज पे दिया गया, वहाँ से आप वो ग्रुप और कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात करते हैं, हम जब सुबह गए हैं 7:30 के करीब हम गए हैं, तो हमें इंटर किया है अंदर दफ्तर में। इंटर होने के बाद हम बैठे हैं तो काफ़ी कैंडिडेट्स थे जिनको पहले कॉल्स रिसीव नहीं हुई, वो भी आए हुए थे ई पैड के लिए, पर्सनैलिटी टेस्ट के लिए। तो सबसे पहले उनके डॉक्यूमेंट्स जमा किए, पर्सनैलिटी टेस्ट हुआ, हम वहाँ पे 2 घंटे बैठे रहे। 2 एक घंटे बैठ रहे, फिर 5 कैंडिडेट्स को बुलाया ऊपर टाइपिंग के लिए, वो टाइपिंग के लिए ऊपर गए। फिर जब वापस वो आए, एक असिस्टेंट का था, स्टेनो का था, वो कह रहा है मेरा टेस्ट फेल हो गया, लेकिन उन्होंने मुझे कहा है कि आप नीचे बैठें। तो फिर उसके बाद कुछ देर बाद हमें फिर बुलाया, हम तमाम गए, वो ऊपर गया। सबसे पहले हम कंप्यूटर पे बैठे, कीबोर्ड थे जिस तरह मुख्तलिफ़ कीबोर्ड्स थे, लेकिन वो अपना कीबोर्ड नहीं लेके जाने देते थे कि आपने नहीं लेके जाना। फिर हमने रोल नंबर डाला, रोल नंबर डालने के बाद आईडी कार्ड नंबर डालने के बाद पैराग्राफ शुरू हुआ। पैराग्राफ में जो आया हुआ था वो कुरान पाक की आयत का तर्जुमा आया हुआ था, जिसमें इंग्लिश ट्रांसलेशन थी, तो वो ट्रांसलेशन शुरू हुई। उसके अलावा ये आपको बात बताएं कि बैक स्पेस का बटन वो उन्होंने ख़त्म किया था। बैक स्पेस जब आप प्रेस करेंगे वो प्रेस नहीं होती थी। जो एक बार आपने वर्ड लिख लिया वो लिख लिया, उसके बाद वो आप टाइप नहीं कर सकते। अगर गलत हो गया तो गलत हो गया। तो हम जब वो जो वर्ड टाइप करते थे तो वो रिमूव होता जाता था। इतने कल दोस्त हमारे ग्रुप में शेयर करते, काफ़ी डिफ़िकल्ट, इतना डिफ़िकल्ट पैराग्राफ नहीं था, दरमियाना सा था, जिसमें आयात के थे तर्जमा, साइंस थे, डॉलर के @ और नंबर्स भी थे, उसके अलावा तमाम चीज़ थी, लेकिन दरमियान में काफ़ी जो था वो आपका इंग्लिश का था टाइपिंग, जिनकी स्पीड आती है घर में 30 के करीब, 30 वर्ड पर मिनट, वो इंशाल्लाह वो पास कर जाएंगे। क्योंकि हमारे साथ दोस्त थे काफ़ी, वो देख कर करते रहे हैं, मतलब उनकी टाइपिंग तो थी 25 to 30 के दरमियान, लेकिन वो देख कर करते गए, उनके पास हो गया। मेरी खुद की स्पीड 35 से 40 के दरमियान थी, मैंने भी टेस्ट दिया, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भी टेस्ट पास हो गया। तो आपने घबराना नहीं है, आपका जो टाइम होगा टाइपिंग टेस्ट का वो 5 मिनट का टाइम होगा। 5 मिनट आपको दिए जाएंगे, आपने 5 मिनट टाइप करना है, आपने फोकस करना है अपनी वर्डिंग पे, आपने ऊपर वर्ड को देखना है ताकि आप सही टाइप कर रहे हैं। वो रिमूव होता जाएगा, मतलब जहाँ पे आपने बैक स्पेस ने जो स्पेस का बटन होता है, जहाँ पे आपका थंब होता है, वहाँ पे आपने दबाना है। जब आपके सामने वो शो होगा, थोड़ी सी जगह खाली होती है, वहाँ पे आपने स्पेस का बटन दबाना है ताकि आपके पास नेक्स्ट लेटर आ जाए। उसके अलावा आपने ये तमाम चीज़ें अपने ज़हन में रखनी है। अपना जो ई पैड का टेस्ट है वो भी अपनी स्लिप लाजमी आपने लेके जानी है, और डॉक्यूमेंट्स भी लाजमी आपने लेके जाना है, क्योंकि वो डॉक्यूमेंट्स आपके ओरिजिनल फिर चेक करते हैं। उन्होंने कहा कि हर बार आपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और अपनी स्लिप लाजमी लेके आनी है, क्योंकि वो आपके स्लिप्स और डॉक्यूमेंट चेक करेंगे। उसके बाद हमने जब हमारा टेस्ट हो गया तो हमने कहा कि इसका नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, तो उसमें से उन्होंने बताया कि नेक्स्ट प्रोसेस आपका मेडिकल होगा, मेडिकल के लिए आपको कॉल और मैसेजेस आएंगे। तो हमारा टाइपिंग टेस्ट हो गया, तो जिसका टाइपिंग टेस्ट पास हो जाएगा उसको फिर कहते हैं कि आपको मेडिकल से उसका आईडी कार्ड नंबर लिखेंगे, आपका जो नंबर है सीरियल नंबर लिखने के बाद उन्होंने कहा है कि आपको फिर मैसेजेस करेंगे कॉल्स मेडिकल के लिए, ठीक है। तो मेडिकल आपका होगा, इनिशियल मेडिकल हो सकता है, उसमें फाइनल मेडिकल भी हो सकता है, जिसमें आपके एक्सरे वगैरह, ये ब्लड टेस्ट और हेपेटाइटिस के टेस्ट। लेकिन जब मेन चीज़ अब रह गई है वो हमारा फाइनल इंटरव्यू रह गया है। अब जो लोग शॉर्ट लिस्ट होंगे वो फाइनल इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट होंगे, और फाइनल इंटरव्यू मेन डिपेंड उस पर करता है, उस पर जो टेस्ट है, जो दोस्त अच्छा परफॉर्म करेंगे उनके चांसेस ज़्यादा हैं कि वो सिलेक्शन में आ सकेंगे। तो आपने इंटरव्यू जो जिनका टेस्ट आप पास हो जाएगा टाइपिंग टेस्ट, वो अपने फाइनल इंटरव्यू की अच्छी से अच्छी तैयारी करें। उसके अलावा तमाम इन्फॉर्मेशन आपको उस व्हाट्सएप कम्युनिटी के ग्रुप में मिल जाएगी। इसके अलावा मज़ीद जो भी आपके साथ अपडेट्स शेयर करेंगे साथ साथ शेयर आपके साथ करते रहेंगे। तो आज आपके साथ ये हमारा स्टेट टेस्ट आज हुआ है, टाइपिंग टेस्ट वो आपके साथ शेयर किया। दूसरे सेंटर की डेट आहिस्ता आहिस्ता आ रही हैं, आपके पिंडी सेंटर, इस्लामाबाद, पेशावर, जो भी सेंटर्स हैं, कराची सेंटर, तमाम के अलहदा इनका अपना अपना प्रोसेस है। तो तमाम दोस्तों को कॉल्स आएंगी, जो लोग शॉर्ट लिस्ट हुए हैं उनका टाइपिंग टेस्ट होगा और ये तमाम पर्सनैलिटी टेस्ट वगैरह होगा। आपने अपने कॉल्स और मैसेजेस चेक करते रहना है। आपने अपने जो सेंटर्स है उससे कॉन्टैक्ट नंबर आपकी स्लिप पर ऊपर है, आपने उस कॉन्टैक्ट नंबर पे सुबह 9 से शाम 4 के दरमियान कॉल करके पता कर लेना है कि मैं शॉर्ट लिस्ट हूँ, अभी तक मुझे मैसेज नहीं है। आपने उनसे कॉन्टैक्ट कर लेना है कि अभी तक मुझे मैसेज नहीं रिसीव हुआ, तो आपको बता देंगे यार कि आप किस दिन आना है, किस दिन क्या प्रोसेस है आपका, ठीक है। तो ये हमारे पास अपडेट्स थी, मज़ीद लेटेस्ट अपडेट जो भी आपके साथ होंगी आपके साथ शेयर कर दी जाएंगी, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी कोई लेटेस्ट अपडेट आपके साथ शेयर कर दे। शुक्रिया।